डॉक्टर साहब ये क्या कर रहे हैं आप? वाह व्हाट ए क्वेश्चन। ये मैं क्या कर रहा हूँ? पिछले 1.25 मिनट से तुम देख रहे हो मैं क्या कर रहा हूँ। मैं यहाँ पे इलेक्शन चल रहे, वोटर आईडी बना रहा हूँ मैं। देखने ना। और तुम लोगों को बीमारी ठीक से नहीं आती, तुमको एक्टिंग क्या आएगी? चलो यहाँ से। इतने बड़े एक्टिंग के राजा बाबू लोग बैठे हुए हैं और मैं क्या बात कर रहा हूँ, किनको एक्टिंग सिखा रहा हूँ। सॉरी, आई एम सॉरी। हाय, लेट मी टॉक टू देम। हेलो सर। आराम से क्या हो रहा है डॉक्टर साहब? क्या कर रहे हैं आप? ऐसा करता कोई? ये पतंगे हैं जो तुम पेची लड़ा रहे हो मेरे साथ यहाँ पे, हैं? बैठिए आराम से, इधर आप बैठ के बात करिए ऊपर। भाभी नमस्ते। शक्ति सर, दिस इज डॉक्टर मशहूर गुलाटी सीडी।